हेलो दोस्तों, मैं राकेश आप लोगों को आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में मैं बिहार एसएससी टाइपिंग टेस्ट के अपडेट को लेकर के आया हूं कि आखिर जैसा कि आप लोग थंबनेल में भी देख रहे होंगे कि एक्यूरेसी कितना होना चाहिए, टोटल कितना वर्ड्स है और टाइपिंग में फेल होने पर क्या नॉन टाइपिंग पोस्ट मिलेगी, क्या टाइपिंग के लिए नहीं बुलाया गया है नॉन टाइपिंग पोस्ट मिलेगी क्या, और फाइनल सिलेक्शन के लिए कट ऑफ कितना होना चाहिए। ये सारी बातें जो आप लोगों ने कमेंट्स के माध्यम से हमसे जानने की कोशिश की थी, वो सारे का सॉल्यूशन या कह लीजिए इन सब क्वेश्चंस का आंसर मैं इस वीडियो में लेकर के आया हूँ। यह वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है बिहार एसएससी के टाइपिंग टेस्ट को देने जाने के लिए। जितने भी अभ्यर्थी देने गए हैं और जो दे चुके हैं या जो आगे देंगे उनके लिए यह बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। तो कृपया वीडियो के अंत तक बने रहिए, क्योंकि यह वीडियो आपको कहीं न कहीं मोटिवेट करेगा आपके फाइनल सिलेक्शन के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि टोटल वर्ड्स कितने थे, तो टोटल वर्ड्स आपको टाइपिंग टेस्ट में 350 वर्ड दिखेंगे और जो टोटल की स्ट्रोक्स है वो 2100 दिखेगा। और आपको इसको टाइप करने के लिए 10 मिनट का टाइम दिया जाएगा, जैसा कि आप लोगों को पता ही है। अब रही बात कि अगर आपका सही हुआ है, सही टाइप किया है आपने, तो वो शब्द आपका ग्रीन हो जाएगा। अगर आपने गलत टाइपिंग करी है तो वो आपका रेड हो जाएगा। ये चीज़ बच्चे बहुत इम्पोर्टेंट बात है, ये कृपया आप लोग ध्यान दीजिएगा कि अगर आपने कोई गलत वर्ड को टाइप किया है तो उसका कलर रेड में रहेगा। इस चीज़ का ज़रूर ध्यान दीजिएगा, ताकि अगर आपने विद इन द टाइम अगर पूरा आपने टाइप कर लिया है तो आप उस पर्टिकुलर शब्द के पास जा करके उसको बैक स्पेस यूज़ करके करेक्ट भी कर सकते हैं। अब रही बात कि टाइपिंग में फेल होने पर क्या नॉन टाइपिंग पोस्ट मिलेगी। डेफिनेटली भाई, क्योंकि टाइपिंग टेस्ट के बाद आपको टाइपिंग का कट ऑफ तैयार होगा, उसके बाद जाकर के आपका फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी टाइपिंग पोस्ट की और नॉन टाइपिंग पोस्ट की। इसीलिए टाइपिंग में अगर फेल हुए हैं तो कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, आपको नॉन टाइपिंग पोस्ट मिलने की संभावना होगी अगर आपको अच्छा नंबर आ रहा होगा मेंस के एग्ज़ाम में। तो टाइपिंग के लिए नहीं बुलाया गया, क्या नॉन टाइपिंग पोस्ट मिलेगी क्या? हाँ डेफिनेटली, अगर आपका नंबर अच्छा आया हुआ है तो आपका फाइनल जो कट ऑफ बनेगा, अगर उस कट ऑफ में अगर आप आ रहे होंगे तो आपको नॉन टाइपिंग पोस्ट मिल सकती है। आपको बेसिकली इसीलिए नहीं बुलाया गया क्योंकि हो सकता है कि गलत वजह से कह लीजिए या किसी कारणवश आपने टाइपिंग को पोस्ट को सेलेक्ट नहीं किया, या हिंदी टाइपिंग या इंग्लिश टाइपिंग को हाँ नहीं किया, यस नहीं किया, इसलिए आपको नहीं बुलाया गया है। अब रही बात कि फाइनल सिलेक्शन के लिए कट ऑफ कितना जाएगा, तो जैसा कि कई सारे बच्चों या कह लीजिए कई सारे स्टूडेंट्स जो हमारे टच में हैं, जिन्होंने बिहार में एसएससी के मेंस को क्वालिफाई किया है और टाइपिंग के लिए भी उनको कॉल आई हुई है, उन सारे रिकॉर्ड्स को देखते हुए, उन सारे स्टूडेंट्स के मार्क्स को देखते हुए करीब हमने 3 से 4 हज़ार बच्चों का मार्क्स को देखा है। और उन मार्क्स को देखते हुए हमने एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ तैयार करी है, और ये कट ऑफ आपको 95% चांस है कि आपका ऐसा ही कट ऑफ बनने वाला है। थोड़ा ध्यान से देखिएगा। अब मैं फाइनली आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ फॉर फाइनल सिलेक्शन की बात करूंगा। तो देखिए, आपका जो है फाइनल सिलेक्शन का जो मेरिट लिस्ट है वो आपको सितंबर से अक्टूबर तक जारी कर दिया जाएगा। जैसा आयोग से पता चल पा रहा है कि आपका टाइपिंग 17 जुलाई को ख़त्म हो रहा है। 17 जुलाई के बाद 1 महीने के अंदर अगस्त में आपका कह लीजिए अगस्त में फिजिकल हो जाएगा। जो फिजिकल पोस्ट है उसके लिए फिजिकल हो जाएगा। उसके बाद सितंबर कह लीजिए फर्स्ट वीक या अक्टूबर तक में आपका फाइनली जो है सिलेक्शन का लिस्ट जो कह लीजिए डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए आप लोग को दे दिया जाएगा या पब्लिश कर दिया जाएगा। अब रही बात टाइपिंग की, अगर हम बात करें कि कट ऑफ कितना जाने वाला है फाइनल सिलेक्शन के लिए, तो जैसे सर्वे के अकॉर्डिंग मार्क्स को देखते हुए हमने एक
एक तैयार किया है, एक एक्सपेक्टेड कटअप को तैयार किया है। अगर आप इस कटअप को मतलब इतना नंबर अगर ला रहे हैं तो आप डेफिनेटली कह लीजिए कि आपका सिलेक्शन पक्का है, 100% होने का संभावना है। अगर हम जनरल कैटेगरी की बात करें तो अगर आपके 100 नंबर से प्लस बन रहे हैं तो आपको नॉन टाइपिंग पोस्ट मिलने की ज़्यादा संभावना आपको आराम से मिल सकता है। अगर आप बीसी कैटेगरी में हैं तो आपको 98 प्लस अगर नंबर ला रहे हैं तो आपको नॉन टाइपिंग पोस्ट मिल सकता है। अगर आपका ईबीसी है तो आपका 95 प्लस पे आपको डेफिनेटली मिल सकता है। एससी अगर है तो 90 प्लस पे मिलेगा। अगर एसटी है तो 87 प्लस पे मिलेगा। पीएच है तो 75 प्लस पे आपका डेफिनेटली फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा नॉन टाइपिंग पोस्ट के लिए। अगर हम टाइपिंग पोस्ट की बात करें तो क्योंकि टाइपिंग पोस्ट का कटअप थोड़ा लो जाएगा नॉन टाइपिंग के रिस्पेक्ट में, और दूसरी बात इसका कटअप थोड़ा हाई हम इसीलिए बता रहे हैं क्योंकि अभी आप प्रेजेंट अगर देखोगे, प्रेजेंटी अगर देखोगे, अगर अटेंडेंस देखा जाए टाइपिंग के लिए जो बच्चे जा रहे हैं उसका अटेंडेंस देखा जाए तो अटेंडेंस लगभग 100% जा रही है टाइपिंग में। तो इसीलिए जनरल का जो कटअप है वो 90 प्लस मान के चलिए कि अगर आप 95 प्लस ला रहे हैं, 95 प्लस ला रहे हैं तो आपका चांस है कि आपको टाइपिंग पोस्ट डेफिनेटली मिल सकता है। अगर आप बीसी कैटेगरी हैं तो 90 प्लस पे आपका चांस बन रहा है। अगर ईबीसी है तो 85 प्लस पे आपका चांस बन रहा है। अगर एससी है तो 80 प्लस पे आपका डेफिनेटली चांस बन जाएगा टाइपिंग पोस्ट के लिए। अगर एसटी है तो 75 प्लस अगर आपने स्कोर किया होगा तो डेफिनेटली आपको टाइपिंग पोस्ट मिल सकता है। अगर आप फिजिकल हैंडीकैप्ड हैं तो 63 प्लस पे आपको फाइनली सिलेक्शन टाइपिंग पोस्ट में मिल सकती है। देखिए, सब लोग अपना अपना एक्सपेक्टेड कट ऑफ देते हैं, लेकिन मैंने 4-5 हज़ार बच्चों का जो सर्वे किया था मार्क्स को लेकर के, हमारा एक टेलीग्राम चैनल भी है, उस चैनल पे जितने भी बिहार एसएससी के मेंस क्वालिफाइड स्टूडेंट्स जो जुड़े हुए हैं उनमें जो मार्क्स उन लोगों ने हमसे मतलब शेयर किया है, उन मार्क्स को देखते हुए हम ये कटअप बनाए हैं। हो सकता है कि 2 नंबर प्लस या माइनस हो सकता है, इससे ज़्यादा डिफरेंस इसमें नहीं देखने को मिलेगा। इसीलिए आप लोग को अगर इतना नंबर आ रहा है तो आप लोग निश्चिंत रहिए, डेफिनेटली आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। तो चलिए, अगर वीडियो आप लोग को पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल फॉर लेटेस्ट अपडेट ऑफ बिहार एसएससी। तो चलिए, आज के वीडियो में इतना रखेंगे। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।